नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल साइबर टेक गुरु पर। आज हम करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट, वो भी सिर्फ 2 मिनट का। देखते हैं स्पीड क्या रहती है। टेस्ट हो गया है कंप्लीट। देखते हैं अब क्या स्पीड रही हमारी। इट्स 50, नेट स्पीड 50, एक्यूरेसी 97। अगर प्रिंट निकालना हो तो आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं। क्रॉस स्पीड 52, एक्यूरेसी 97। ठीक थी टाइपिंग स्पीड। यू कैन ऑल्सो डू प्रैक्टिस ऑलवेज। ये पूरा सर्टिफिकेट यहाँ से डाउनलोड हुआ है। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक दिस वीडियो। थैंक यू।